अरे बाप रे, पता नहीं मेरी गर्लफ्रेंड कहाँ छुप गई। अगर मेरी गर्लफ्रेंड नहीं मिली तो मैं मर जाऊंगा। चलो देखते हैं इसके अंदर क्या निकलता है। अरे नहीं, इसके अंदर तो छोटा भीम का बच्चा मिला। चलो अब ये काला गोरिल्ला को फोड़ कर देखता हूँ इसके अंदर क्या निकलता है। अरे नहीं, इसके अंदर भी मेरी गर्लफ्रेंड नहीं निकली। चलो अब ये गोल्डन अंडे को फोड़ कर देखता हूँ इसमें क्या निकलता है। अगर इसमें मेरी गर्लफ्रेंड नहीं निकली तो मैं मर जाऊंगा। अरे वाह, मेरी गर्लफ्रेंड तो मिल गई। रुक जा बेटे, मैं तुम्हें 2025 में एक नया जादू करना सिखाता हूँ। सबसे पहले आपको वीडियो को लाइक कर कर चैनल को सब्सक्राइब करना होगा। उसके बाद आपको इस जादुई बटन पर क्लिक कर कर यूज दिस साउंड पर दबा कर रखना होगा। उसके बाद आपको इस तरह का जादू देखने को मिलेगा। अगर आपको विश्वास नहीं हो रहा है तो करके देख लीजिए।